नमस्कार। पांचवा उपाय, जितनी भी सर्दियों में पत्तेदार साग आ रहे हैं, कुछ लोग साग कहते हैं, कुछ लोग शाक कहते हैं, ठीक है। तो जैसे कि बथुआ, पालक, मेथी या फिर मूली के पत्ते, ये 3-4 साग ऐसे हैं जो आपको इनमें से कोई एक साग रोज जरूर बनाना चाहिए और कम से कम अल्टरनेट जरूर बनाना चाहिए, जरूर खाना चाहिए। जिस भी तरह से आप इसको इस्तेमाल करें, यह आपके अंदर अग्नि तत्व, आकाश तत्व और क्लोरोफिल तीनों को मेंटेन करता है। और सर्दी से बचने के लिए इन्हीं 3 चीजों की हमें सबसे ज्यादा जरूरत होती है, जो ये साग हमें देते हैं। तो इसे जरूर यूज कीजिए।